दुनिया में पाई जाने वाली 3 ऐसी बिल्लियाँ जिन्हें आप पहली बार देखोगे। नंबर 3 स्विंग स्कैट। इसके शरीर पर एक भी बाल नहीं होता, यानी पूरी बॉडी चिकनी और एकदम साफ होती है। इसके चेहरे के एक्सप्रेशन इतने अलग होते हैं कि कई बार तो इंसानों जैसे लगते हैं और ये कनाडा में पाई जाती है। नंबर 2 ओसिलॉक कैट। इस बिल्ली को देखकर ऐसा लगता है कि कोई छोटा तेंदुआ घूम रहा हो। इसके शरीर पर खूबसूरत धब्बे और आंखें बहुत ही शार्प होती है। ये दिखने में बहुत खतरनाक लगती है, लेकिन ये काफी शांत स्वभाव की होती है। नंबर 1 खाओमानी। ये थाईलैंड की बेहद ही खास बिल्ली है। इसका पूरा शरीर सफेद होता है, लेकिन इसकी सबसे बड़ी पहचान इसकी आंखें होती है, जो एक नीली, दूसरी पीली या हरी होती है और इसे वहाँ के लोग बहुत लकी मानते हैं।